नॉर्डविन वैलोरेंट चैलेंजर्स के स्प्लिट रन में सब कुछ था, अंडरडॉग स्टोरीज, फॉरेन प्लेयर्स का इंपैक्ट और नॉनस्टॉप एक्शन पैक गेम प्ले। तो वक्त आ गया है वापस जाने का और देखने का कि ये स्प्लिट वन कैसा रहा इन टीम्स एंड प्लेयर्स के लिए। एकल्स एंड डोमा के एडिशन के बाद से ही वेलोसिटी फेवरेट्स थी और उन्होंने ये एस्टैब्लिश भी किया अपने ग्रुप स्टेज के क्लीन रन से। जीरो मैप लॉस रन और उनकी स्टेलर परफॉर्मेंस ने बाकी टीम्स में डर बना दिया था। Concussion was used. MLT. Oh boy, a flawless round. MLT couldn't do anything much. लेकिन God's Reigns Velocity के opening loss के बावजूद भी strong performance की वजह से team 1 से advance कर गई for the next stage. और इस group की तीसरी team जो advance करी वो थी True Rippers, जिनका underdog run तो अभी शुरू होने वाला था। वहीं ग्रुप बी में Orangutan ने भी Velocity की तरफ 4-0 तो किया, पर वो इस process में कुछ maps जरूर हारे। Entire Great Storm available, but what a shot! Clips his wing in midair, and Hirsch has already got a 3K. He's looking to get the fourth in the hand. He sniffs the blood, but this time Raw Fuel. बाकी तीनों टीम्स का स्कोर टाइड अप था at 2-2, पर एडवांस कर पाई सिर्फ Astral Army और Reckoning, क्योंकि उनके ज्यादा मैप विन से, एंड इसी के साथ फैंस को अपनी फेवरेट टीम्स तो मिल चुकी थी, बट इस पिक्चर की स्टोरी अभी भी बाकी थी। अपर ब्रैकेट क्वार्टर फाइनल्स में True Rippers अच्छे सिंक में दिख रही थी और उन्होंने Astral Army को डेसिमेट भी किया 2-0 की स्कोरलाइन से। दूसरी तरफ Reckoning Esports ने God's Reign को 2-0 से हरा के लोअर ब्रैकेट का रास्ता दिखाया। True Rippers का दूसरा विन एक मिरेकल से कम नहीं था, क्योंकि उन्होंने टूर्नामेंट फेवरेट Velocity को हराया और उन्हें भी लोअर ब्रैकेट में भेज दिया। The overcommitment's not going to work out in their favor, but Eccles will at least able to get one, and this crossfire is perfect. And True Rippers, they win it against VLT. The reign of Velocity Gaming has come to an end at the hands of True Rippers. पर सारे उतार चढ़ाव में Orangutan टिकी रही और Raw Fuel के अद्भुत जेट परफॉर्मेंस की वजह से Reckoning Esports को उनका दूसरा विन डिनाई कर पाई। Soften up way too low. It's a 3-on-5 scenario. Sounds next to impossible to close it off. And Tesseract still in the back available. RVK will clean both of them up and OG. Velocity का God's Reign के अगेंस्ट डेथमेकर की जगह आमेद रासु को खिलाने के डिसीजन की बहुत आलोचना हुई, क्योंकि God's Reign ने उन्हें इस टूर्नामेंट से एलिमिनेट कर दिया, जिसमें अनुभवी प्लेयर सिमरसाई ड्रीम सेठी का अनुभव बहुत काम आया जब उनकी टीम को इसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी। Is being stripped away from him, leaving him with nothing but his gun. And there's already a flank in the works. He gets the frag onto Excali, but he's now being offered a 1v1 against Hellfighter. A 1v3 clutch by Sai to keep the dream alive. दर्शकों के लिए Velocity का बाहर हो जाना एक बहुत बड़ा शॉक था। Orangutan ने अपनी डोमिनेटिंग परफॉर्मेंस को कंटिन्यू रखा, जिसमें उन्होंने True Rippers को दो मैप्स में सिर्फ 7 ही राउंड जीतते दिए। इस बार Aziz ने इस जीत का रास्ता बनाया OG के लिए। God's Reign ने अपना लोअर ब्रैकेट ड्रीम टर्न चालू रखा, Astral Army और True Rippers को हराकर अपने लिए ग्रैंड फाइनल स्पॉट हासिल किया। True Rippers not able to do anything, not able to resist the control at all, and True Rippers, they've only got one last man in the name of Wimp. What is he supposed to do? All the five players stacked up against him, and he will be dealt with by the opponent Hoax. Perfection personified by God's Reign on Ascent, and they defeat True Rippers. पर ये Orangutans कहां रुकने वाले थे? हाँ, ये ग्रैंड फाइनल्स की 3-0 की जीत एक तरफा तो लगेगी, फिर भी God's Reign के इस स्प्लिट के परफॉर्मेंस ने सबको इम्प्रेस जरूर कर दिया। In this angle, they have to drop down, and the crossfire that Antidote set up could have been deadly, but at least he's dealt with. Tesseract still finding value. Aziz chips in, even Raw Fuel's here to add insult to injury, and it's done. OG, it's done. Are your winners? Of Omen Valorant Challenger South Asia Split 1. Orangutans की ये जीत दिखाती है कि बहुत बड़ा डिफरेंस होता है मजबूत टीम बनाने में और उनके परफॉर्म करने में जब सबसे ज्यादा जरूरत हो। कंसिस्टेंसी और कंट्रोल्ड एग्रेशन को बढ़ावा देकर और अपनी एजेंट कॉम्पोजिशंस को अपने स्टार प्लेयर के हिसाब से चुनना Orangutans के लिए काम किया, जिन्होंने ये स्प्लिट बिना एक भी सीरीज हारे खत्म किया। उनका स्टार प्लेयर Aziz तो सबकी नजरों में था ही, बट Tesseract और Raw Fuel भी ज्यादा पीछे नहीं थे। Antidote के एक्सपीरियंस ने भी मदद की OG की, जिसकी वजह से वो एक गेम से फाइनल्स तक का सफर आराम से कर पाए। RVK थोड़े शाम जरूर दिखे इस स्प्लिट में, जो कि उनके नंबर्स में भी दिखता है, पर अपनी टीम के लिए सपोर्ट में वो हमेशा आगे रहे। और ये तो बस शुरुआत है, अभी एक और स्प्लिट खेलना है और असेंशन का स्लॉट भी दाव पे है।
Orangutan and God's Reign जरूर एक टारगेट बन चुके हैं स्प्लिट 2 के लिए। True Rippers और Aster Army के अंडरडॉग रन ने भी इम्प्रेस तो किया है, साथ ही उनका फ्यूचर भी अच्छा लग रहा है। Nordwind Valorant Challenges South Asia Split 2 में एक बार फिर हमें दिल धड़काने और उच्च श्रेणी के Valorant एक्शन को देखने का मौका मिलेगा।